हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज फिर से एक वीडियो लेके आया हूँ। सो बात करूँगा तुलसी फ्लास ऑफ सिरप के बारे में। तुलसी पीडियाट्रिक सिरप है, ऑफ सिरप। सो बात करता हूँ इस सिरप का यूजेस, डोज, कंपोजिशन एटसेट्रा। सो बात करता हूँ कंपोजिशन। एंड इच 5 ml में तुलसी 1 ग्राम होता है, बासा का 500 mg होता है, कांतिकारी 200 mg, सूत 100 mg, पीपल 100 mg, जस्ती मधु 100 mg। इन सफिशिएंट क्वांटिटी में बेस होता है, जैसे कि मधु बेस और अदर एक्सिपिएंट्स। सो बात करता हूँ इस तुलसी पीडियाट्रिक सिरप का यूजेस। वो एक एक्सपेक्टोरेंट सिरप होता है। एक्सपेक्टोरेंट मतलब आप लोग अगर बच्चा कफ फील कर रहा है जमा जमा कर, तो वो बाहर आ जाएगा, ताकि एयरवे अच्छे से क्लियर हो और सांस लेने में कोई तकलीफ ना हो। तो ऐसा कंडीशन में इस सिरप दिया जाता है, जो वेट कफ होता है, इसी कंडीशन में दिया जाता है डॉक्टर के द्वारा। सो बात करते हो डोज। इन्फेंट यानी जो इन्फेंट अप टू 1 ईयर के बच्चे में 2.5 ml दिन में 3 बार दिया जा सकता है खाना खाने के बाद। अगर चिल्ड्रेन 1 साल से ज़्यादा हो, लगभग 8-10 साल तक, तो 5 ml दिन में 3 बार दिया जा सकता है, और अकॉर्डिंग टू फिजिशियन एडवाइस्ड। सो यही था ये तुलसी सिरप के बारे में। ये सिरप बहुत ही अच्छा सिरप है, इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा देता है। सो अगर आप लोग लेना है तो डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं।